देखो भाई, मेरा एक चैनल था न्यूज, अच्छा व्यूवर जाता था जो किरण सिन्हा रोशन भैया के बारे में एक दो वीडियो बना दिए थे, इसलिए मैंने देखे चैनल को अपलोड करवा दिया कि व्यूवर नहीं जाता है। प्लीज़ भाई सपोर्ट कीजिए, किरण से बहुत ख़राब आदमी है, हमारा भी चैनल सपोर्ट कर दे। कुछ एक के दुख के सब्सक्राइबर पहुँच गया था भाई, किरण से अपलोड करवा दिया है, प्लीज़ सपोर्ट करो भाई।